सो है गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एसके मोटो ब्लॉग। सो आज जा रहा हूँ बाज़ार पर ऐसे ही एक डेली ब्लॉग के लिए। सो डेली ब्लॉग नहीं, मतलब ऐसे ही और मतलब घूमने, समझ लो ऐसे ही बाज़ार पर घूमने जा रहा हूँ। सो आज मतलब ऐसे ही मतलब मैंने प्लान आ गया। सो मेरा जो 200 है ना, उसको मतलब मैं मतलब थोड़ी डिफरेंट कलर से मतलब मॉडिफाई, मतलब जितना कलर है ना, या फिर रेड येलो जितना कलर है, सो डिफरेंट कलर से मॉडिफाई करूँगा। कैसे करूँगा आगे पता चलेगा। अगर इस वीडियो पे डाल पाया मोटिवेट तो डालूंगा, अगर नहीं डाल पाया तो नेक्स्ट वीडियो पे वो मिलेगा। तो क्या करूँगा मोटिवेट। सो अगर यहाँ पर ऐसे लगा दिया येलो, या फिर ऐसे लगूंगा रेड, ऐसे ग्रीन, ऐसे लगूंगा। सो ऐसे ऐसे करके जो मोटिवेट है उसको लगाएंगे। और जो भी वीडियो है वो इसके ऊपर नहीं था, ऐसे ही घूमने जा रहा हूँ बाज़ार पर, इसीलिए सोचा कि एक वीडियो हो जाएगा, एक कंटेंट हो जाएगा। इसीलिए जो भी कैमरा है उसको लेकर अभी जा रहा हूँ बाज़ार पर। तो अभी जा रहा हूँ बाज़ार पर, आगे मिलता कब ठीक होगा कुछ मालूम नहीं। बहुत ख़राब रोड है हमारे यहाँ पर ना, रोड बहुत ख़राब है। और जो भी है रोड बहुत ख़राब है, पर जो भी अंदर का रोड है ना, जो भी मतलब दूसरे मतलब गाँव का या फिर जो भी समझ लो, उन लोगों का रोड है ना थोड़ा सा अच्छे, पर हमारा जो भी रोड है तो बहुत ही बुरा है, इसलिए बहुत बुरा लगता है। अगर बाइक को भी लेकर आओ बहुत जंपिंग होते रहते हैं, फिर तो आगे पत्थर मिल गया, अगर ब्रेक अप्लाई कर दिया गिर जाओगे, मतलब क्या ही बोलूँ, बहुत ख़राब रोड है। कब ठीक होगा पता नहीं। और यहाँ पर ये क्या होता है, जो भी अंदर का जो भी है नीचे का सारा ताश हो जाता है, और ताश हो गया तो टूट भी जा सकता है, इसलिए बहुत ही धीरे से संभल के पार करना पड़ता है। जो मतलब कोई एक दिन मतलब जो नहीं आता फिर आज आ गया, तो उन लोगों को ना बहुत ही प्रॉब्लम हो जाता है यहाँ पर। कब ठीक होगा पता नहीं। जो भी हो अभी चलते हैं। ये क्या हो गया भाई। आओ, मतलब मैं कैमरा सेटिंग को थोड़ा सा अच्छा किया था, अब क्या हो गया, जो भी फाइटर है वो बंद नहीं हो रहा। क्या ही बोलूँ, अगर ये होता है तो वो गलत, मतलब जो भी करो ना कुछ तो गलत हो ही जाता है। मैं कल मतलब जो भी कैमरा सेटिंग था, जो भी सेटअप था, उसको थोड़ा सा ऊपर कर लिया था। ऊपर करने पर जो भी माउंट था उसको लगाने से क्या हो गया, जो फाइजर था वो बंद नहीं हो रहा था। क्या ही बोलूँ, जो भी कुछ ना कुछ तो होता ही रहता है। मतलब जो भी करो ना उसके ऊपर और एक आ जाता है, मतलब ख़राब चीज़, और एक आ जाता है ख़राब चीज़, मतलब कुछ ना होते रहते हैं। अगर तुम मोटिवेट करो उस पर कुछ ना कुछ ख़राब रह जाता है, अगर तुम बाइक को ठीक करो उस पर भी कुछ ना कुछ ख़राब रहता है। तो ये ना हर बार ही रहता है, कुछ ना कुछ तो गलत हो ही जाता है। अगर तुम सही करना भी चाहो ना तो कुछ ना कुछ तो गलत रह जाता ही है। ये मतलब कुछ था ही था। ए, इसलिए सोचा कि थोड़ा सा आगे लेते हैं माउंट को, फिर माउंट को आगे लेकर क्या करते हैं, कैमरा को थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। अभी क्या हुआ, जो भी मेरा वाइजर जो भी मतलब क्या था, वो ग्लास था ना हेलमेट का, तो वो अभी मार पा रहा हूँ। ठीक है, तो पहले ना उसको बंद नहीं हो रहा था। बंद क्यों नहीं हो रहा था, जो भी कैमरा था ना डायरेक्ट आकर ऊपर लग जाता था, जो भी पूरा ग्लास है। तो अभी ठीक ठाक है। अभी चलते हैं मेन रोड पर। ये तो गाँव है, गाँव एरिया पर क्या चला ना, आगे एक आ जाता है कोई बकरा, तो बकरी अगर टक्कर मार जाए तो हाँ, मतलब सारा लोग आ जाते हैं इकट्ठा होकर, हाँ इसका पैसा भरो, वो भरो, आप इतना जोर से क्यों चलाते हो। कुछ ना लोसा होता ही रहते हैं, इसलिए ना गाँव पर चलाना भी मतलब बहुत ही ख़राब लगता है। तो अभी चलते हैं जल्दी जल्दी। पहले फिलअप कर लेते हैं, फ्यूल बहुत कम है। फ्यूल कम है मतलब नहीं है, 1 स्टिक भी नहीं है, 1 स्टिक था वो भी चला गया। अभी फिलअप कर लेते हैं पहले। फ्यूलअप करने के बाद दूसरे चीज़ को सोचेंगे, पहले फिलअप कर लेते हैं। सो अभी फिलअप करते हैं।
अभी फ्यूल अप कर लिए है। सो अभी चलते हैं पेपर लेने। तो हर दिन पेपर लेने जा रहा हूँ, क्या करूँ, कुछ ना मन में आते रहते हैं बाइक के लिए, इसलिए कुछ ना कुछ करते रहता हूँ। और अच्छा भी होता है, मतलब ऐसा नहीं है कि कुछ भी कर लिया, ऐसा नहीं है, सोच समझ के करता हूँ, फिर अच्छा भी लगता है वो करने से, और दूसरों को भी अच्छा फील होता है जो मेरा बाइक देख के, और इसलिए करने पर भी अच्छा लगता है मुझे। सो अभी चलता हूँ पेपर लेने। पेपर लेकर आते हैं, फिर उसको मोटिवेट करते हैं। कहाँ लगाना है सोचना पड़ेगा पहले। तो मेरा ना फ्यूल नहीं था, इसलिए फ्यूल अप करने के लिए आ गया था। फिर क्या हुआ कि वो मन में आ गया, हाँ चलो पेपर लेकर आते हैं, कुछ ना कुछ करते हैं, इसलिए मन में आ गया और कर लिया। ये रहा हमारा कॉलेज। आज बहुत ही ट्रैफिक नहीं है, बहुत कम है ट्रैफिक। पहले ना जब भी आता था ट्रैफिक पे सामने में पानी जाता था, और आज इतना ट्रैफिक नहीं है। अच्छा लग रहा है चलाने पर, इतना ट्रैफिक नहीं है और बहुत खुले से फल पा रहा हूँ। होबो भाई साहब होबो ক'ত ক'ত সিফালে মানে মই ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ অহেদি নাযাওঁতো, অহেদি যাওঁ মই। কি কয় হা কি ক'ত ফুৰিব যাবি? ফুৰিব যাবি ক'ত সেইটোৱেতো হা নিদো দে আৰু বেম। तो कॉलेज का कुछ दोस्त मिल गया था, इसलिए थोड़ा सा रुक गया था, मतलब पूछने लगा था कहाँ पर घूमने जाओगे क्या। तो मेरा तो हाँ चलो बोला था, पर उन लोगों का कोई दोस्त भी नहीं है, तो अकेले अकेले रहना अच्छा नहीं लगता, इसलिए बोला था कोई दोस्त ले लो, पर दोस्त ही नहीं है तो क्या करो। तो इसलिए बोला कि हाँ चलो दोनों ही चलते हैं, दोनों जाना अच्छा नहीं लगता है, इसलिए बोला था कि उसको दोस्त एक ले लो, पर नहीं है, क्या करो। कुछ नहीं, चलते हैं कल पार्वती पहाड़, अगर टाइम मिले तो। ओ पेपर लागছিল, पेपर भाई मेरे बहुत दूर गया। ओ भाई साहब 170 खत्म। तो गाइस हम वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, क्योंकि ज़्यादा देर हो गया और जाकर मॉडिफाई भी करना है। सो वीडियो को एंड करते हैं, तो और एक नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगा।